चलिए अब इनको साफ़ भी कर लिया। ये जो अंदर आप सफ़ेद सफ़ेद देख रहे हो, इनमें थोड़ा पाउडर डाल के, पाउडर के बाद थोड़ा सुपर ग्लू डाल दिया तो ये कभी फिसलेगा नहीं। वैसे ये थोड़ा लूज़ हो चुका है घूम घूम के, क्योंकि ये बेयरिंग इधर भी घूम रहा था इधर भी घूम रहा था, इसलिए ये अटक रहा था। थोड़ा बड़ा भी हो चुका था। प्लायर से इसको थोड़ा दबा दिया, लेकिन कितना दिन रुकेगा क्या रुकेगा पता नहीं। एक एक्सपेरिमेंट है, मुझे लग रहा है ये सक्सेस होगा। यहाँ पे मैं पाउडर डाल के थोड़ा सुपर ग्लू से हार्ड कर दिया। अब ये निकलेगा नहीं ऐसा लग रहा है मुझे। चलिए इनको ठोक देते हैं इसके अंदर। बेयरिंग को ग्रीस भी कर चुका हूँ मैं, भर दिया अच्छा से। जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये बेयरिंग बड़ी मुश्किल से अंदर गया। ये आधा अधूरा जा चुका है, देख सकते हो, और थोड़ा है।